Dear all subscribers and all the viewers, how are you? Welcome back to channel Alps Academy. Our chapter of vowel O is going on. Now we have to start the another sound of vowel O. हमारा वोवेल ओ का चैप्टर स्टार्ट है. अब हमें वोवेल ओ का एक साउंड और आपको बताना है. लास्ट क्लिप में हमने आपको वोवेल ओ का लॉन्ग साउंड बताया था. अब इसका वोवेल ओ का एक साउंड और है, वो कैसा है हम आपको बताते हैं. देखिए बोर्ड पर साउंड ऑफ वोवेल ओ. देखिए आई और वाई, आई और वाई, ठीक है, ये दो लेटर वोवेल आई और वाई बदल देते हैं ओ का साउंड. देखिए हमारा जो ओ का साउंड है ओ और एक ओ, दो साउंड हमने आपको पढ़ाए हैं. अब इसका साउंड चेंज कैसे होता है देखिए. इसमें एक तो ये हमारा ये चंद बिंदु की जो ये मात्रा होती है, इसमें बिंदु नहीं है, एक तो ये, और एक ये बड़ा आ की मात्रा और एक ये छोटा ई, ये तीनों एक साथ आते हैं. कब आते हैं? जब ओ के साथ आई आए और ओ के साथ वाई आ जाए, तो इस साउंड हमारा बदल जाता है. किस तरीके से हम उसको प्रोनाउंस करेंगे हम देखते हैं अभी. देखिए ओ आई एल, ऑयल, ओ, जैसे ओ जो ना ये ओ इस तरीके का ये एक तरीके से पूरा ओ नहीं आएगा ये ऑयल. देखिए ये पहले मात्रा, ये आपका ये चंद बिंदु वाली आगे बिंदु नहीं है, ये बड़ा आ फिर छोटी ई, ऑयल, ऑयल, इस तरह का साउंड है ऑयल. जब ओ और आई आएगा, कंडीशन आपको बता दी मैंने. इस तरीके से अब देखिए हमने क्या करा, ऑयल में एस लगाया सा, तो स्वाइल, स्वाइल, ये ऑयल एस में चले गए, ठीक है, सा में ये स्वाइल, ये देखिए ये बना रखा है, ये आगे डंडा, ये छोटी. इस तरीके से सी, स्वाइल यानी कि मिट्टी, सी क्वा, सी का काम करता है सी ओ आई एल, क्वाइल, सी ओ आई एल. हमने एल हटा के ला हटा के एन यानी कि ना लगाया तो क्या हो गया, क्वाइन. देखिए कॉ, ये ना ये आगे डंडे से ये आ गया, ये कॉ, ये आ, क्वा इन, क्वाइन, क्वाइन, इस तरह का साउंड आएगा. लेकिन कंडीशन क्या है, ओ के बाद आई होना चाहिए. लेटर्स हम चेंज करते रहेंगे, तुम्हारे वर्ड्स न्यू वर्ड्स बनते रहेंगे. प्रैक्टिस के लिए एफ यानी कि फा, ओ आई एल, फाइल, फाइल पेपर जो होता है हमारा. जे, जा, ओ आई एन, ज्वाइन, ये ओ आई एन, वाइन जो है हमारा वाइन, ये जे में गया ज्वाइन, ठीक है ना, ये ज्वाइन, इस तरीके से ज्वाइन नहीं ज्वाइन, इस तरीके से ज्वाइन. एच यानी कि हा, ओ आई एस टी, हॉइस्ट. एन ना, ओ आई एस टी, नॉइज, शोर, नॉइज, ये साउंड हमारा नॉइज, ये रहा, ठीक है. इस तरीके से सी एच को हम चा कहते हैं. हमने एक बार और लिखा ओ आई सी, वाइस होता है, तो चा लगाया तो च्वाइस. वी वा, ओ आई सी, वाइस, च्वाइस यानी कि पसंद, वाइस आवाज. आगे देखें ए वी ओ आई डी, क्या लिखा हमने, ये अवॉइड, ये आ हो गया अवॉइड. ये हमारा साउंड क्या है, ये रहा हमारा साउंड, ये ठीक है. पी ओ आई एन टी, पॉइंट, पी आया पॉइंट. पा, इस तरह पा, पी ओ आई एस ओ एन, पॉइजन, पोई, पो ओ ई, ये साउंड है इसका, ओ आई. जब हमने लिखे तो हम साउंड इसको इस तरीके से करेंगे. अब इस तरीके से हम आगे चलते हैं ओ वाई. ये भी साउंड सेम है. यह हम काफी मिस्टेक्स करते हैं बोलने के अंदर, साउंड के अंदर. कैसे मिस्टेक करते हैं देखें. बी ओ वाई, हम क्या कहते हैं इसको, बॉय. असली वर्ड बॉय नहीं है, साउंड ऐसा ही आएगा. देखें ये देखिए इस तरीके से ये साउंड गया बॉय, हल्का सा ई साउंड, बॉय, बॉय, जो इसलिए मैंने हिंदी में लिखा. ये देखिए बो, ये ई, मैंने पूरा ए नहीं लिखा कि बॉय छोटा आएगा, नहीं, बॉय, हल्का सा ई साउंड होता है इसमें. टी यानी कि टा, ओ आई, टॉय, टॉय. जे, जा, ओ आई, जॉय, इस तरीके से ई साउंड. देखिए लिखा, हिंदी में लिखा है. ये नहीं कह रहा मैं आपसे कि ज्वाई पढ़े, जॉय, हल्का सा ई साउंड, जैसे मतलब साउंड है ना जॉय, ये हल्का सा ध्यान पे झुकना है साउंड के अंदर. जो साउंड जो है हमारा इसके अंदर ओ आई में काफी मिस्टेक्स होती है उसको पढ़ने के अंदर. लोग कहते हैं जॉय, नहीं, जॉय वर्ड नहीं है, जॉय, हल्का सा लगेगा ए बोल रहा हूं मैं, ये ई की तरफ झुकेगा नीचे. देखें ई एन जे ओ वाई, ई एन एन हो गया. इसको एंजॉय भी कहते हैं, इंजॉय भी कहते हैं, एंजॉय. ई का साउंड हल्का सा आगे. एल ओ लो, वाई एल, लॉयल, लॉयल. देखिए
वर्ड क्या है? लॉयल, हम कहेंगे लॉयल, लॉयल इस तरीके से, लॉयल हल्का सा दबाते हुए, रा आर ओ रो लॉयल, ए डबल एन ओ वाई ये एनॉय, एनॉय ये रहा एनॉय, सी ओ वाई क्वाई, डी ई डी हो गया, ठीक है, सी ओ वाई क्वाई डिक्वाई, एस ओ वाई सॉय, ये ओ वाई का साउंड एस में गया हमारा, इस तरीके से टी आर ओ वाई ट्रॉय, ट्रॉय, आगे क्या है हमारा वर्ड? ओ वाई एस टी आर आइस्टर, ये हमारा ओ वाई का साउंड और ओ आई का साउंड सेम है, ये वाई और आई ओ के साथ आने की वजह से साउंड हमारा चेंज हो गया, ये हमने आपको बता दिया है। इस तरह के और भी वर्ड्स होते हैं, आप प्रैक्टिस करें और ऐसे आपके समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट क्लिप में बहुत जल्दी आपसे मुलाकात होगी, हम आपका ओ का एक साउंड और है वो भी आपको डिफाइन करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी वीडियोस के साथ आप बने रहें और नई नई वीडियोस आपको मिलती रहे। एंड डू नॉट फॉरगेट टू प्रेस बेल आइकन। थैंक यू।